Hi guys, I'm going to bring you a home remedy today for your baby for cold and cough. इसके लिए आपको चाहिए सरसों का तेल, अजवाइन और लहसुन। सबसे पहले आपको सरसों के तेल को वार्म कर लेना है, देन उसमें अजवाइन और लहसुन को ऐड कीजिए जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। हीट द ऑयल जब तक ये लाइट ब्राउन ना हो जाए। देन टर्न ऑफ द गैस एंड लेट इट कूल। ठंडा होने पर इस ऑयल को आप ट्रांसफ़र कर लीजिए एक जार में, फिल्टर कर लीजिए यूजिंग अ स्टेनर एंड स्टोर इट। जब भी आपका बेबी सोता है आपको इस ऑयल से उसके फुट को, पाम को और चेस्ट को मसाज करना है। रिपीट इट क्वाइट अ टाइम। ये उसको रिलीफ देगा फ्रॉम कोल्ड कफ एंड कंजेशन। थैंक यू।